जिन लोग गिर में आए हैं और इनको देखा है वो मुझे नहीं लगता है कि इसको कभी इस तरह से मतलब इतना इजी होगा कि इसको भूल पाएंगे और दोनों अलग अलग इन फाइट में दोनों को सीरियस इंजरीज हुआ था उसकी वजह से दोनों का रेस्क्यू हुआ था और हमारे जो गीर का पूरा टीम है जिसमें वेटनरी डॉक्टर और जितने भी हैं सभी ने काफी मेहनत किया उसके लिए लेकिन फिर भी वो बच नहीं पाया મિત્રતા પર આમ તો કેટલું લખાયું છે પણ મિત્રતા માત્ર માણસોમાં જ નહીં વન્યજીવોમાં પણ હોય છે આજે આવી જ દોસ્તીની આપણે વાત વાત છે આપણા ગીર નેશનલ પાર્કની જ્યાં ફિલ્મ શોલેના પાત્રો જય અને વીરુના નામથી ઓળખાતા બે સાવજની દંતકથાનો અંત આવ્યો છે જી હા ગીરની પ્રખ્યાત જોડી જય અને વીરુ હવે આ દુનિયામાં નથી રહી પહેલા અગિયાર જૂનના વિરુ અને હવે શોકનો માહોલ છવાયો છે ગુજરાત સરકારના વન વિભાગના અધિકારીઓ અને પશુ ચિકિત્સકો દ્વારા કરવામાં આવેલા અથાગ પ્રયત્ન છતાં જય અને વીરુ તેમને થયેલી ગંભીર ઈજાઓમાંથી બહાર આવી શક્યા નહીં અને આખરે મૃત્યુને ભેટ્યા છે જણાવી દઈએ કે શોલેના જય વીરુની જેમ જ આ વાસ્તવિક જોડીએ એકમેક થી અલગ નહીં થવાની અને સદાય સાથે રહેવાની ભાવના દર્શાવી હતી ગીરના વન્ય પ્રેમીઓ ગીરના જંગલની અજય અને નિર્ભય જોડી જય વીરુના સાહસોની कथाओं वागोड़े छे थार में दो बहुत ही फेमस मेल लायंस थे जिनका नाम जय एंड वीरू है और ग्रासलैंड लायंस भी बोलते थे और काफी बड़े एरिया में दोनों रूल करते थे उनका काफी बड़ा प्राइड था जिसमें पंद्रह से ऊपर फीमेल और बाकी बच्चे और सब अर्डर्स भी थे और काफी सालों से इस एरिया में उनका पूरा का पूरा प्राइड रहता था और स्ट्रक्चर था प्राइड का पूरा का पूरा लेकिन ये हुआ कि दोनों अलग अलग इन फाइट में दोनों को सीरियस इंजरीज हुआ था उसकी वजह से दोनों का रेस्क्यू हुआ था जो सबसे पहले में जैसे देखते हैं तो वीरू का ट्रीटमेंट था और वीरू रेस्क्यू होकर के रेस्क्यू सेंटर में था तो उसका डेथ हो गया था 11 जून को हमने काफी कुछ मेहनत किया लेकिन फिर भी उसके बाद में वो बच नहीं पाया जय भी अंडर ट्रीटमेंट था और ट्रीटमेंट के बाद में बीच में तो काफी अच्छा रेस्पॉन्स था रेस्पॉन्ड भी किया ट्रीटमेंट के प्रति लेकिन फिर बीच में से वापस गड़बड़ भी हो गया फिर से वापस ठीक हुआ फिर से फिर वो वापस ठीक नहीं रहा उसका जो हेल्थ है और हमारा जो गीर का पूरा टीम है जिसमें वेटनरी डॉक्टर और जितने भी हैं सभी ने काफी मेहनत किया उसके लिए लेकिन फिर भी वो बच नहीं पाया क्योंकि काफी सीरियस इंजरीज वगैरह था और ट्रीटमेंट का भी एक लिमिट होता है उसके बियॉन्ड इवन हमने जो आयुर्वेदिक है वो भी सब ट्राई किए थे फिर भी लेकिन बच नहीं पाया था तो उसका 29 जुलाई को उसका भी जो डेथ हो गया है और जिन लोग गिर में आए हैं और इनको देखा है वो मुझे नहीं लगता है कि इसको कभी ऐसे तरह से मतलब इतना इजी होगा कि इसको भूल पाएंगे और बहुत ही बड़ा एक अच्छा जो मेल देखो तो ये आता है ना कि बहुत ही अच्छे भेज थे दोनों और काफी बड़े एरिया में और अब इसके बाद का यदि हम देखते हैं तो ऐसा होता है नेचर में कि जैसे मेल्स का एरिया खाली हो गया है टेरिटरी खाली हुई है तो दूसरे मेल्स वहाने शुरू हो जाते हैं और धीरे धीरे टेरिटरी में जो एग्जिस्टिंग मेल्स थे वो तो नहीं है तो दूसरे मेल्स इसको रिप्लेस करते हैं और नेचर में फिर प्राइड होता है उसके ऊपर में टेक ओवर होता है तो ये सब आगे का प्रोसेस इसमें रहेगा